दोस्तों ये नौकर ये दोनों को कोल्ड ड्रिंक देकर के चुपके से इस लड़की को कहता है कि मेम साहब इसे मत पीना। ये सब देखकर इस लड़की को डाउट होने लगता है। तभी ये लड़की अपनी बॉयफ्रेंड को कहता है कि बेबी मैं वॉशरूम होकर के आता हूँ। तब ये लड़का कहता है कि पहले कोल्ड ड्रिंक पी लो फिर वॉशरूम चले जाना। तब ये लड़की कहती है कि वॉशरूम से आती हूँ फिर आराम से आकर के कोल्ड ड्रिंक पी लूँ। तभी ये लड़का कहता है कि हाँ जल्दी से आना। लेकिन आगे इस लड़की के साथ जो हुआ वो देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले आपका कोई गर्लफ्रेंड है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपका कितना गर्लफ्रेंड है कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों आखिर में ये नौकर इस लड़की को बोलता है कि मालिक ने आपका फायदा उठाने के लिए कोल्ड ड्रिंक में नशा मिला दिया है।